गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। दिस इज़ आर डी एंड यू आर वाचिंग कारटेक। एंड आज हम बात करने वाले बजाज की एक स्पोर्ट्स बाइक पल्सर 160 NS के बारे में। एंड ये बाइक की फ्रंट प्रोफाइल, इट डेफिनेटली लुक्स वेरी स्टाइलिश एज यू कैन सी। नेकेड बॉडी टाइप है इस बाइक का। एंड ये बजाज की लोगो मिल जाती है आपको फ्रंट में। और ये कुछ वी शेप्ड हेडलाइट्स एंड टर्न इंडिकेटर्स। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क विथ एंटी फ्रिक्शन बुश सस्पेंशन मिल जाता है। काफ़ी स्टाइलिश लुकिंग है ये बाइक। एंड दिस इज़ द साइड प्रोफाइल। ऑलमोस्ट 2 मीटर लेंथ है इस बाइक की। एंड फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं 260 मिलीमीटर्स के विथ सिंगल चैनल ABS। एंड ट्विन 5 स्पोक डिज़ाइन में एलॉय व्हील्स मिलेंगे विच लुक्स वेरी स्टाइलिश। 3 डिफरेंट कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है ये बाइक की हॉर्न। ये आप ब्लू कलर देख रहे हैं। एंड यहाँ पे ऑयल कूल्ड इंजन की बैजिंग। इसकी प्राइस अराउंड 1.1 लाख रुपीज़ है। एंड ये फ्यूल टैंक पे पल्सर की क्रोम फिनिश्ड बैजिंग मिल जाती है आपको ब्लैक इंसर्ट्स के साथ। स्टेप अप सीट्स मिलेंगे एज यू कैन सी। काफ़ी एक्सपोज्ड लुक है इस बाइक का। एंड ये है 4 स्ट्रोक ट्विन स्पार्क 160 cc ऑयल कूल्ड इंजन which produces 17.2 PS of power and 14.6 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। एंड ये बाइक की किक एंड सेल्फ स्टार्ट फंक्शन मिल जाता है आपको इस बाइक में। एंड ये ड्राइवर एंड पैसेंजर फुट रेस्ट। साइड पे आपको NS 160 की स्टिकर्स मिलेगी विथ नाइस एंड कूल ग्राफिक्स। एंड दिस इज हाउ यू कैन फोल्ड द फुट रेस्ट। 17 इंच के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं आपको। 120/80 सेक्शन के रियर टायर्स मिलेंगे विथ 230 मिलीमीटर डिस्क ब्रेक फॉर बेटर ब्रेकिंग परफॉर्मेंस। नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द रियर ऑफ दिस बाइक। एज यू कैन सी यू गेट ड्यूअल स्प्लिट LED टेल लैम्प्स। एंड नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं एंड मड फ्लैप्स। और ये बल्ब टर्न इंडिकेटर एंड पल्सर NS 160 की स्टिकर्स ब्लू ग्राफिक्स के साथ। और ये स्प्लिट ग्रैब हैंडल विच लुक्स वेरी स्पोर्टी। और ये बाइक की सारी गार्ड एंड रियर पैसेंजर फुट रेस्ट। रियर में आपको नाइट्रॉक्स मोनोशॉक एब्जॉर्बर विथ कैनिस्टर सस्पेंशन मिलेगा। एंड ये ओपन चेन ड्राइव विच यू नीड टू क्लीन आफ्टर सर्टेन 100 किलोमीटर्स। एंड ये काफ़ी अच्छी टेक्सचर्ड फिनिश मिल जाती है आपको। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आएगी ये बाइक। 12 लीटर का फ्यूल टैंक आता है इस बाइक में थ्रू विच यू विल गेट एन एवरेज ऑफ अराउंड 45 किलोमीटर पर लीटर। और ये काफ़ी अच्छी डिज़ाइन बिट्स, काफ़ी मस्कुलर लुक है इस बाइक का। 151 kg की कर्व वेट है। एंड दिस थिंग कैन डू अ टॉप स्पीड ऑफ 111 किलोमीटर पर आवर which is rapid. And now let's take a look at the instrument cluster and other electronics. हैंडल पे आपको काफ़ी सारे कंट्रोल्स मिलेंगे लाइक हाई बीम लो बीम का बटन, टर्न इंडिकेटर्स एंड पासिंग स्विच ऑफ कोर्स। डिसेंट हॉर्न भी आती है इस बाइक में। एंड ऑन द अदर साइड यू गेट द engine start stop and self starter button। और ये की प्लेसमेंट। एंड दिस इज हाउ द इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर लुक्स लाइक when you turn on it does a full swipe। you get a semi digital instrument cluster and a huge rev counter
which shows various information, like you get a digital clock, digital speedometer, illuminated Bajaj logo as well, fuel gauge and various trip informations. Now let's do a quick sound check of this bike. So here you go. I hope you enjoyed the video. For these kind of regular automobile updates, do like, comment, share and subscribe to my channel and hit the bell icon to get notified when we make a new upload. Thank you so much for watching.